एमटी मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं। ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ وَأَيْضًا قَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ تَعَالَى عَلَيْهِ وَسَلَّمَ خير الناس من ينفع الناس أو كما قال عليه الصلاة والسلام معزز و مؤقر حضرات علماء کرام حاضرین جلسہ قابل احترام میری پردہ نشین مائیں اور بہنیں عزیز پیارے معصوم بچوں اللہ اور اس کے چہیتے لاڈلے پیغمبر آخری پیغمبر معصوم بے گناہ پیغمبر علیہ الصلات والسلام کا ہم اور آپ پر یہ احسان عظیم ہوا کہ اس نے ہمیں اور آپ کو اپنے دین اور شریعت مطہرہ کی پاکیزہ اور سچی اور پکی باتیں قرآن و حدیث کے روشنی میں اللہ نے کہنے اور کہلوانے کے اللہ نے توفیق بخشی مزید اللہ کا یہ احسان ہوا کہ اللہ نے جناب محمد جلال صاحب کو یہ اللہ نے یہ توفیق دی کہ انہوں نے آج اپنے مکان پر علماء کرام کو مدعو کیا اور اپنے مکان پر دینی محفل و مجلس کا انعقاد کیا میرے بھائیوں نوجوانوں اللہ کے بن توفیق درخت کا پتا بھی نہیں ہلتا اذا اراد شیئن ان یقول لہو کن فیکون اللہ کی وہ ذات ہے کہ کن فیکون ہو جا منٹوں میں اللہ تبارک و تعالی اگر چاہیں گے اس کائنات کا نظام کو درہم برہم کر دیں گے وہ اس کی قدرت اور طاقت میں ہے میرے بھائیو نوجوانوں میرے نبی آقا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين اللہ جس سے محبت کرتے ہیں اللہ جسے چاہتے ہیں اللہ جسے توفیق دیتے ہیں اسی کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرماتے ہیں اسی سے دین کا کام لیتے ہیں اس کا سارا چیز تن دھن مل ساری چیزوں کو اس کے راستے میں قربانی کرنے کی اللہ توفیق بخشتے ہیں میرے بھائیوں نوجوانوں یہ بظاہر دیکھنے میں یہ ٹینٹ شامیانے کے نیچے محلہ بلیا پدے کے کچھ علماء کرام اور دوست بزرگوں نوجوان اور بچے اور بچیاں اور پردے میں میری مائیں اور بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں لیکن دوست بزرگوں آپ کو یہ پتا نہیں یہ مجلس جہاں کئی بھی ایسا جلسہ جلوس اور جہاں کئی بھی اللہ کا ذکر ہوتا ہے اللہ اللہ کے نبی رسول پیغمبر کا نام لیا جاتا ہے میرے بھائیوں نوجوانوں اللہ کے رسول فرماتے ہیں لا يقعد قوم يذكرون الله عز وجل الا حفتهم الملائكه وغشيتهم الرحمه ونزلت عليهم السكينه بظاہر دیکھنے میں کچھ مربی حضرات اور ہمارے اسٹیج میں کچھ علماء کرام تشریف فرما ہے جلوہ فرما ہے اور ہم اور آپ جس دوست بزرگ و مہمان خصوصی مہمان مکرم جناب حضرت علامہ مولانا زبیر صاحب قاسمی
जो हम और आपकी मोहब्बत पर और हज़रत मौलाना खैरुद्दीन साहब के मेहनत और क़ुरबानी पर उलमाए किराम का कदम मुबारक बलियापदा इलाके महल्ले के अंदर कदम रंजा, ये हम और आपके लिए खुशकिस्मती की बात है। मेरे भाइयों, नौजवानों और यहाँ पर दोस्त बुजुर्गों, सिर्फ हम और आप मौजूद नहीं हैं बल्कि दोस्त बुजुर्गों अल्लाह के बेगुनाह मखलूक जिसकी अल्लाह ने तारीफ की, ला यासून अल्लाह मा अमरहुम व यफालून मा युमरून, अल्लाह की वो बेगुनाह मखलूक जिन्हें हम और आप फरिश्ते के नाम से, मलाइका के नाम से जानते हैं, कोई हजरत जिब्राइल, मीकाइल, इसराफिल, इज़राइल, मलिकुल मौत के नाम से, कोई किरामन कातिबीन के नाम से, कोई मुनकर नकीर के नाम से, मेरे दोस्त बुजुर्गों कोई अर्श के मुअल्ला के उठाने वाले मलाइका फरिश्तों के नाम से हम और आप जानते हैं। मेरे भाइयों, नौजवानों, जिस महफिल में, जिस इजलास में, जिस जगह पर भी अल्लाह अल्लाह के रसूल का नाम लिया जाता है, उसकी निस्बत से मजलिस का इनेकाद किया जाता है, फरिश्ते मलाइका वहाँ पर आकर घेर लेते हैं, वना जलत अलैहिम सकीना, रहमत सकीना नाजिल होती है उन लोगों पर जो अल्लाह के मोहब्बत पर और दोस्तों अल्लाह के खशियत पर आकर उलमाए किराम की बातों को सुन रहे हैं। मेरे भाई नौजवानों, अल्लाह वो खालिक कायनात है जो इंसान के सगे रग से भी कारी करीब है, वैदा सालक इबादी अन्नी फइन्नी करीब, इंसान के सगे रग से भी अल्लाह करीब है, इंसान के फ्यूचर को हमसे ज़्यादा वो जानने वाले हैं, पूरी कायनात उसके मुट्ठी कब्जे में है। मेरे भाई नौजवान, वो सब कुछ जानने के बावजूद अल्लाह फरिश्तों मलाइका से पूछते हैं, ऐ मेरे मलाइका फरिश्ते, तुम लोगों का कहाँ से आना हुआ? नहीं अल्लाह, महल्ला बलियापदा से दोस्त बुजुर्ग आना हुआ, तेरे बंदे और तेरी बंदी कुछ तेरे मोहब्बत और खशियत, तेरे डर के खातिर, मौत व हयात को मानने वाले, अच्छे खराब को मानने वाले, ये तेरी मोहब्बत पर बैठकर तेरी बातों को सुन रहे हैं। मेरे भाइयों नौजवानों, रब्बे कायनात फरमाते हैं, मेरी किबरियाई की कसम, मेरी जलाल की कसम, मेरी शान उलूवत की कसम, जितने लोग बैठकर यहाँ मेरी मोहब्बत और खशियत और मोहब्बत से सुन रहे हैं, सबकी मैंने मगफिरत कर दी। ये छोटे छोटे महफिल के जरिए से, जलसा जुलूस के जरिए से मेरे भाइयों नौजवानों, इंसान के छोटे छोटे गुनाह माफ हो जाते हैं। इलाही तू अकेला है मगर सारा जहां तेरा, मकी तेरे मका तेरा, जमीनों आसमां तेरा। मेरे भाइयों नौजवानों, अल्लाह इस जलसे के बदौलत बरकत से अल्लाह दोस्त बुजुर्गों इंसान के छोटे छोटे गुनाहों को माफ फरमा देते हैं। मेरे भाइयों नौजवानों, मेरी माए और बहने, यही मौका है, यही चांस है, यही अल्लाह ने फुर्सत दी है कि जितना नेकी कर लो, जितना अच्छाई कर लो, जितना भलाई कर लो, मेरे दोस्त बुजुर्गों आपका ये नेकी भलाई करना, ये अल्लाह की कसम जाए बर्बाद बेकार नहीं जाएगा। अल्लाह फरमाते हैं, इन्नल्लाह ला युज़ीउ अजरल मुहसिन, अल्लाह किसी के मजदूरी को जाए बर्बाद बेकार नहीं करता है। मेरे भाइयों नौजवानों, वो वक्त आने वाला है, वो दौर आने वाला है, वो टाइम आने वाला है, वो दिन सबको देखना है जो दोस्त बुजुर्गों हर किसी के साथ ये मामला होगा, इनकता अनु अमलहु इल्ला बिसलासा, दुनिया के जाने के बाद दोस्त बुजुर्गों इंसान नेकी करना चाहेगा, भलाई करना चाहेगा, अच्छाई करना चाहेगा, अरे नमाज पढ़ना चाहेगा और रोज़ा रखना चाहेगा, अल्लाह के रास्ते में सदका व खैरात करना चाहेगा, उम्र हज हज व उम्रा करना चाहेगा, हमदर्दी हम गुसार करना चाहेगा। मेरे भाई नौजवानों, वो वक्त वो दरवाज़ा बंद कर दिया जाएगा, अब नेकी करना चाहेगा, भलाई करना चाहेगा, नहीं कर सकता, नमाज पढ़ना चाहेगा, नहीं पढ़ सकता, रोज़ा रखना चाहेगा, नहीं रख सकता, सदका व खैरात करना चाहेगा, नहीं कर सकता, क्यों दोस्त बुजुर्गो? भलाई का दरवाज़ा बंद और नेकी का दरवाज़ा बंद, खैरन यरा, जो भलाई किया है, जो अच्छाई किया है, जो नेकी किया है, वो उसको अपने आँखों से देखेगा, उसका समरा नतीजा रिजल्ट वो अपने आँखों से देखेगा। मेरे दोस्त बुजुर्गो वो तब पता चलेगा जब ये आँख बंद हो जाएगी, ये सांस रुक जाएगी। इसलिए भाइयों नौजवानों, दुनिया से जाने के बाद रिवायत के अंदर आता है, इंसान को किसी चीज़ का चिंता फिक्र नहीं होगा, किसी चीज़ का खौफ व ख़तरा नहीं होगा,
किसी चीज में वो अफसोस में नहीं पड़ेगा। अगर वो किसी चीज के चिंता और फिक्र में पड़ेगा तो एक बात के वो चिंते में पड़ जाएगा, फिक्र में पड़ जाएगा, काश दुनिया में मेरा एक एक सेकंड, एक एक लम्हा, एक एक साथ, एक एक घंटा, एक एक दिन, एक एक साल, एक एक हफ्ता, एक एक महीना अल्लाह अल्लाह करके गुजर जाता, जिक्र व अजगार करके गुजर जाता। मेरे भाई नौजवानों, कल मैदान हशर में पूरी कायनात के लोग मौजूद रहेंगे, हजरत आदम से लेकर मेरे नबी आका अहमद मुस्तफ़ा, मोहम्मद मुस्तफ़ा जो पूरी कायनात के सरदार हैं, अल्लाह के बाद जिसका मकाम और मर्तबा दर्जा है। मेरे भाई नौजवानों, कल हम और आप अगर किसी चीज के चिंता और फिक्र में होंगे, परेशानी के आलम में होंगे, नेकी के होंगे, भलाई के होंगे, एक एक दोस्त बुजुर्गो कोई किसी का साथ देने के लिए तैयार नहीं होगा। कुरान कहता है वा उम्मी वा अबी वा साहिबती वा बनी लिकुल्ली मरीम मिनहुम यौमैदिन शानी युगनी, कोई किसी का नहीं होगा, परेशानी के आलम में होगा। मेरे दोस्त बुजुर्गो, कोई हजरत आदम के पास, कोई हजरत मूसा, कोई हजरत ईसा, कोई हजरत इब्राहिम, कोई हजरत इस्माइल, अरे गर्ज मेरे दोस्त बुजुर्गो, इंसान इन पैगंबर के पास, नबियों के पास दौड़ भाग लगाएंगे, आप हमारा बेड़ा पार कर दीजिए, आप हमारी बख्शिश करा दीजिए, आप अल्लाह से हमारी माफी तलाफी करा दीजिए। मेरे भाई नौजवानों, हर नबी पैगंबर रसूल माजरत चाहेंगे, अल्लाह ने हमको इसकी इजाजत नहीं दी है। कुर्बान जाओ उस कायनात, उस नबी आलम सरवरे कौनैन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर, आप अपनी उम्मतियों का हालत देखकर, आप अपनी उम्मतियों का परेशानी को आलम को देखकर, मेरे भाई नौजवानों, मेरे नबी आका अहमद मुस्तफ़ा आप सजदे में गिर जाएंगे, कह के सजदे में रोने लगेंगे, खुद खुदा का ये फरमान होगा, अपने सर को उठाऊं मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बख्श दी मैंने उम्मत तुम्हारी, सौफा युती का रब्बू का फतर रजा, मेरा महबूब मेरा हबीब क्या मांगना चाहता है, क्या सवाल करना चाहता है, कहो, तुम्हारी आज सवाल, तुम्हारी दरख्वास्त को, तुम्हारी दुआओं को आज सुना जाएगा। मेरे दोस्त नबी पे, उस नबी पर कुर्बान जाओ जो आखिरी मरहला तक, आखिरी दम तक दोस्त बुजुर्गों उम्मतियों का दर्द लेकर दुनिया से चले गए। माँ आयशा फरमाती है, कभी मैं कान लगाकर सुनती हूँ तो कभी आप कह रहे रब्बी हबली उम्मती, कभी आप कह रहे अल्लाहुम्मा गफिली उम्मती, या अल्लाह ये मेरी कमजोर उम्मतियों का क्या हालत होगा। मेरे दोस्त बुजुर्गों, वो नबी पैगंबर जो हम और आपके लिए दर्द लेकर, गम लेकर, दुआ कर करके चले गए, आपको कोई जमीन व जायदाद का मसला नहीं था, कोई पैसा कुड़ी का मसला नहीं था दोस्त बुजुर्गों, कोई मनसब कोई ओहदे का गर्ज नहीं था, सिर्फ अपनी उम्मतियों का दर्द लेकर आप दुनिया से चले गए। कि मेरे मुस्तफा का हमसर न हुआ न है ना होगा, मेरे मुस्तफा का हमसर न हुआ न है ना होगा, कोई आप जैसा पैगंबर न हुआ न है ना होगा, वो हबीब है खुदा के, वो तबीब दो जहां के, कोई आप जैसा रहबर न हुआ न है ना होगा, मेरे मुस्तफा का हमसर न हुआ न है ना होगा, है जहाँ जहाँ खुदाई वहाँ उनकी मुस्तफाई, के खुदा का ऐसा मजहर न हुआ न है ना होगा। तो मेरे भाइयों नौजवानों, आप हजरात यकीन जाने ये बहुत ही मुकद्दस बाबरकत मजलिस और महफिल लगा हुआ है। दोस्त बुजुर्गों, जो हम और आपके बाद हमारे मेहमान खुसूसी हजरत मौलाना जुबेर साहब कासमी दामद बरकातुमुल आलिया, जो कटोरा गुजरात से तशरीफ ला चुके हैं, और स्टेज में हजरत मौलाना खैरुद्दीन साहब कासमी दामद बरकातुम, वो भी स्टेज में जलवा अफरोज है, और दोस्त बुजुर्गों हम और आपके हलदिल अजीज जाने पहचाने शख्सियत, अजीम शख्सियत हजरत मौलाना सैयद नकीबुल अमीन बरकी साहब कासमी दामद बरकातुहुम, वो भी तशरीफ ला चुके हैं। एक बात दिगर उलमाए किराम का खिताब होगा, बयान होगा,
दोस्त बुजुर्गो, इससे बढ़िया मौका और क्या हो सकता है कि आप उलमाए किराम के चेहरे को देखेंगे, उलमाए किराम की जबान की बातों को सुनेंगे, और दोस्त बुजुर्गो फायदा ही फायदा है। दोस्त बुजुर्गो, मैं तो आपका जैसे के घर की मुर्गी दाल बराबर जुमे में वगैरह में बयान सुनते रहते हैं। मैं बिल्कुल नहीं चाहता है कि हमारे मेहमानों का वक्त लिया जाए, क्योंकि दोस्त बुजुर्गो एक बात दिगर जैयत मुस्तनद उलमाए किराम हमारे बड़े आकर हम और आपके सामने मौजूद हैं। और दोस्त बुजुर्गो इतना यकीन जान लो, इलाके महल्ले के अंदर बार बार उलमाए किराम का कदम पड़ता रहेगा। दोस्तों यकीन जानो, खुदा की कसम, सिर्फ जिंदों को फायदा नहीं होगा, यहाँ तक के मुर्दों तक का भी फायदा इसका पहुंचेगा। रिवायत के अंदर आता है, एक आलिम रब्बानी एक आलिम दीन अगर कब्रस्तान से भी गुजर जाते हैं 40 दिन तक दोस्त बुजुर्गो अदाब कब्र को उठा लिया जाता है। ये उलमा की खासियत, ये उलमा के अल्लाह ने मकाम और मर्तबा दर्जा दिया है। इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिल उलमा, उलमा का नाम उलमा का तस्किरा लेकर अल्लाह ने याद किया है। मेरे भाई, इस सरजमीन पर, इस धरती पर अगर किस कोई कौम, कोई तंजीम, कोई टीम अगर मुझसे डरने वाली है, वो उलमा की जमात है। दोस्त बुजुर्गो, ये उलमा से लगाओ, उलमा से मोहब्बत, ये उलमा इकराम आपको बताएंगे। खुदा की कसम, सिर्फ दुनिया नहीं, रिवायत के अंदर से पता चलता है, कुरान हदीस के रोशनी से पता चलता है, ये हम और आप का भी बेड़ा पार कराने वाले। अगर हमें उलमा से मोहब्बत होगी, लगाव होगा, उनका दामन पकड़कर दोस्त बुजुर्गो अल्लाह हम और आपका बेड़ा पार कर देगा। इसलिए भाइयों, मुरब्बियों, नौजवानों, इलाके महल्ले के बड़ी बदकिस्मती होगी कि उलमाए किराम भाग दौड़ के दूर दराज से आकर हमारे इलाके में पहुंच चुके हैं, लेकिन अब तक कुर्सियां खाली हैं। मैं अर्ज करूंगा, आवाज जहां तक पहुंच रही है, हमारे मुरब्बियों, नौजवानों, बच्चे और बच्चियां, तमाम तर मसरूफियात को आप आगे पीछे करते हुए, मेरी माए और बहने, मस्तूरात का भी शानदार इंतजाम पर्दे के साथ किया गया है, वो भी आकर उलमाए किराम की बातों को सुने। अल्लाह मुझे और आपको सबको अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। अब आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अब बिला किसी ताखिर के। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और तमाम दोस्तों को शेयर करें।